इस दुनिया में हर इंसान की जिंदगी में कभी ना कभी कोई ना कोई प्रॉब्लम आती है। हो सकता है कि इन दिनों आपकी लाइफ में कोई प्रॉब्लम चल रही हो। 94.3 माय एफएम से मैं हूं आरजे कार्तिक। एक बार की बात है, एक सेठ जी सेठानी जी के पास में बोलता हुआ तोता था, और तोते का मूड होता था तो वो इंसान की आवाज में बात करता था वरना नहीं करता था। सेठ जी सेठानी जी जो थे, ये दोनों ही बड़े ही भक्त किस्म के थे। हमेशा इन्हें भक्ति में मन लगा रहता था। हमेशा इनका ये रूटीन होता था कि ये शाम में एक सत्संग में जाते थे। एक बाबा जी के वहां जाते, सत्संग सुनकर के शाम में वापस आते। तो ये रूटीन काम वो कर रहे थे, शाम में जा रहे थे सत्संग के लिए कि तोते ने सेठ जी को आवाज लगाई कि मालिक, मेरा एक सवाल है। आज आप सत्संग में जा रहे हो, महाराज जी से पूछना जरूर। मेरा सवाल है कि मैं आजाद कब होऊंगा। सेठ जी ने कहा ठीक है भाई, तेरा सवाल भी पूछ लेंगे। शाम में पहुंचे, वहां बाबा जी का सत्संग शुरू हुआ। सत्संग खत्म हुआ। खत्म होने के बाद में सवाल जवाब चलने लगे। तो सेठ जी ने कहा कि महाराज जी, आज मेरा सवाल नहीं है, मेरे तोते का सवाल है, और तोता पूछना चाहता है कि मैं आजाद कब होऊंगा। जैसे ही ये सवाल सेठ जी ने पूछा, महाराज जी बेहोश हो गए। अब बाबा जी के लिए पानी लाया गया, उन्हें जैसे तैसे होश आया। उसके बाद में वापस जो है सेठ जी पहुंचे अपने घर पर, और तोते ने पूछा कि मालिक, हुआ क्या, मेरे सवाल का जवाब मिला? तो सेठ जी ने कहा, तू है ही मनुष्य। जैसे ही तेरा सवाल पूछा, महाराज जी बेहोश हो गए। जैसे तैसे उन्हें होश आया। तेरा सवाल अब मैं दोबारा पूछूंगा ही नहीं। अगली शाम में फिर से सेठ जी सेठानी जी सत्संग के लिए गए, और जब वापस लौट करके आए तो देखते हैं कि तोता मरा हुआ पड़ा है। उन्होंने सोचा कि अरे ये तो बहुत गलत हो गया। पिंजरे को बाहर लेकर के गए घर के। पिंजरा खोला तोते को बाहर निकालने के लिए। जैसे ही पिंजरा खोला, तोता उड़ गया। सेठ जी को समझ नहीं आया। सेठ जी अगली शाम में फिर वहां पहुंचे सत्संग में। बाबा जी ने पूछा कि अरे वो तोते का जो सवाल था, हुआ क्या तोते का? तो सेठ जी ने बताया कि तोता तो बड़ा कलाकार निकला। महाराज जी, हम सोचे कि वो मर गया, हमने पिंजरा खोला और वो बेहोशी का नाटक कर रहा था, उड़ गया। महाराज जी ने कहा कि देखो, तोता भी मेरा हिंट समझ गया, लेकिन तुम पूरी पूरी बात नहीं समझ पा रहे हो। हर शाम में तुम लोग यहाँ आते हो, इतनी सारी ज्ञान की बातें सुनते हो, लेकिन जिंदगी में इंप्लीमेंट नहीं करते हो। बचपन से आपकी हमारी लाइफ में बहुत सारी बातें हमें बड़ों ने सिखाई हैं, टीचर्स ने सिखाई हैं, दादी ने सिखाई है, नानी ने सिखाई, लेकिन हम अपनी जिंदगी में इंप्लीमेंट नहीं करते। मालूम हमें सब होता है। हमें मालूम है कि अगर मंजिल तक पहुंचना है तो पैशन के साथ काम करना होगा, तभी हम जो चाहते हैं वो मिलेगा। इसीलिए कार्तिक आपसे कहता है, अगर आपको अपनी जिंदगी में गोल अचीव करना है तो पैशनेट रहिए। कर दिखाओ कुछ ऐसा कि दुनिया करना चाहे आपके जैसा। और याद रखिए, अगर आप कुछ अच्छा सुन रहे हैं तो आप माय एफएम सुन रहे हैं। चलो आज कुछ अच्छा सुनते हैं।